डॉक्टर का काम है मरीज को देखना। उसका काम ये नहीं कि किसी भी दवा की क्वालिटी या उसके मापदंड को वो नापे या मापे। कई कंपनियां हैं जो आती है, हमको कहती कि सर ये कंपनी का इन्वेस्टिगेशन हुआ है, इस कंपनी की ये क्वालिटी है, ये बहुत अच्छी दवा है। हम उनके मापदंड पे इसलिए लिखते हैं कि वो सेंट्रल से, फिर उसके बाद राज्य से ड्रग कंट्रोलर के आदेश के बाद में पारित होकर आती है। हम एक विश्वास के ऊपर लिखते हैं, पर ये जो कृत्य किया गया है बिल्कुल निंदनीय है। एक ऐसे डॉक्टर को रात्रि के समय अरेस्ट करना, बिना मेडिकल एक्सपर्ट की रिपोर्ट के, बिना किसी इन्वेस्टिगेशन के, बिना किसी सबूत के जो अरेस्ट किया है, वो बहुत ही गलत बात है। आज एक डॉक्टर का मरीज के प्रति रिश्ता, एक विश्वास, एक मरीज का डॉक्टर के प्रति विश्वास टूट गया है। ऐसे में आने वाले समय में कोई भी डॉक्टर कोई भी दवा लिखने के लिए मरीज को हिचकिचाएगा, क्योंकि सबसे पहले मरीज का क्वेश्चन रहेगा कि डॉक्टर साहब आप जो ये दवा लिख रहे हैं वो वास्तविक में सही है कि गलत है, असली है कि नकली है। इसका जवाब देने में हम बिल्कुल असमर्थ रहेंगे। और इसी संदर्भ में आज हम छिंदवाड़ा में आकर आप लोगों के माध्यम से मीडिया को ये इत्तला करना चाहते हैं कि जो कृत्य हुआ है, जो हमारे एक डॉक्टर के प्रति जो बर्ताव किया गया है, जिनको अरेस्ट किया गया है, वो बिल्कुल निंदनीय है, बिल्कुल गलत है। क्योंकि सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर के अनुसार किसी भी डॉक्टर को धारा 304A के तहत आप बिना किसी एक्सपर्ट ओपिनियन के, बिना किसी इंक्वायरी के आप उसको अरेस्ट नहीं कर सकते हैं। तो हमारा ये उद्देश्य है कि अगर अरेस्ट करना है तो जो दवा बनाई कंपनी रेसेंस, उसके फाउंडर को अरेस्ट कीजिए, उसके ऑनर को अरेस्ट कीजिए, जिसने पास कराया है, जिसको हम केंद्रीय औषधि मानक नियंत्रण संगठन कहते हैं या CDSCO कहते हैं, उनको आप अरेस्ट कीजिए, उनके अधिकारी को अरेस्ट कीजिए। आप जो DCGI या ड्रग कंट्रोलर जनरल ऑफ इंडिया, उनके चीफ को अरेस्ट कीजिए। आप जो राज्य शासन में आया मध्य प्रदेश के जो औषधि नियंत्रण प्राधिकरण है, उनके अधिकारी को अंडर कीजिए। फिर डिस्ट्रिक्ट में जो ड्रग इंस्पेक्टर आते हैं उनको अरेस्ट कीजिए। आपने सीधे आगे हमारे डॉक्टर को अरेस्ट कर दिया बिना किसी नोटिस के, बिना किसी इंक्वायरी के। ये गलत हुआ। और मेरा यही कहना है कि हम कल विधिवत तरीके से लीगली एक हम नोटिस प्रशासन को देंगे कि हमारा छिंदवाड़ा का ब्रांच पूरा स्टेक में जाएगा। उसके साथ